दोस्तों, आप लोगों ने कई शराबी इंसानों को तो देखा ही होगा, पर क्या आपने कभी शराबी तोते के बारे में सुना है? तो चलो आज मैं बताता हूँ शराबी तोते के बारे में। ऑस्ट्रेलिया में कई शराबी तोते पकड़े गए हैं जो नशे में रहते हैं। वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि अपनी उत्तेजना और आनंद को बढ़ाने के लिए तोते सहित कई पक्षी कन्वित फल और जामुन खाकर नशे में रहते हैं, तो कुछ तोते और पक्षी शराब का सेवन करते हैं। नशे में होने पर दीवार और कारों से टकराते हैं। इतना ही नहीं, अल्कोहल से पीड़ित कई पक्षी ठीक से उड़ भी नहीं पाते हैं और नशे की हालत में इधर उधर घूमते रहते हैं। क्या आपने कभी देखा है ऐसा पक्षी? कमेंट में बताएं। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।